I'm Kajal and from Gujarat. Once I was just surfing through the Facebook and I saw this post of OSHO Himalayas and it had a tag called In Tune with Nature. So it grabbed my attention and I started searching about it. I got to know that there is a workshop on meditation and I thought, let me go and explore and experience what is it. So I just called up to the number and got a positive response, and I thought of booking. I booked. Even after booking, it was like kind of 50-50 कि this place actually is far from Gujarat. So I thought how it would be, how would I reach there, what would I do, me alone coming to this camp. Once I entered the camp, I felt a lot of positivity. बहुत बहुत सारी पॉजिटिविटी महसूस हुई और एक्सपीरियंस यहाँ का इतना बढ़िया रहा कि ये 3 दिन मेरे लिए लाइफ के सबसे अच्छे दिन थे. बहुत कुछ एक्सपीरियंस किया. यहाँ अपने आप को खोजने आई थी, अपने आप में झांका, देखा, जाना अपने आप को विथ नेचर. वी हैड अ लॉट मैनी मेडिटेशन सेशंस. वो सारे सेशंस बहुत ही अमेजिंग थे. बहुत कुछ सीखा. यहाँ से बहुत कुछ ले जा रही हूँ जो मैं अपनी लाइफ में उसको कंटिन्यू करूँगी. मेडिटेशंस के अलावा भी यहाँ पे जो ट्रैकिंग पे लेके गए थे, मोनेस्ट्री देखी. दैट एक्सपीरियंस ऑल्सो वॉज आउट ऑफ द बॉक्स. अनजान स्ट्रेंजर्स के साथ कभी ये महसूस एक पल के लिए भी नहीं हुआ कि आई एम इनटू अ न्यू स्पेस, आई एम इनटू अ न्यू एनवायरनमेंट. बहुत अपनापन लगा, महसूस हुआ. और जैसे यहाँ का खाना, इट वाज लाइक घर का खाना. आई एन्जॉयड, आई रेलिश्ड द फूड टू. द बेस्ट पार्ट ऑफ this camp for me was the chakra meditation, जहाँ पे first time I experienced what is meditation. इसके पहले मैंने घर पे भी बहुत ज़्यादा ट्राई किया था, but I could not reach to that level which I experienced here, and that experience was amazing. I cannot explain in words what that experience was. So that was the best part of this camp. And the campfire जहाँ पे we all met, enjoyed. It was full of celebration, enjoyment. गम या फिर एंगर या फिर नेगेटिव इमोशंस की यहाँ पे कोई जगह ही नहीं है. ऑल दैट, whatever negativity and bad emotions which are there inside you automatically flows out and you feel positivity, and आप में एक अलग सी एनर्जी महसूस होती है जो मैंने करी है. और चाहूँगी कि यहाँ पे फिर से आने का मौका मिले मुझे और एक्सप्लोर करने का मौका मिले. दिस एक्सपीरियंस फॉर मी वॉज लाइफ्स गोल्डन एक्सपीरियंस, आई वुड से. और बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है. आज हालांकि कैंप का आखिरी दिन है और मैं निकल रही हूँ, लेकिन ये होप के साथ निकल रही हूँ कि मैं वापस यहाँ पे आऊँगी. और जो भी लोग मेरे संपर्क में हैं उनको यहाँ के एक्सपीरियंस के बारे में बताऊँगी. मुझे ऐसा लगता है यार, लाइफ में बहुत सारे लोगों को ये एक्सपीरियंस करना ज़रूरी है. सो आई वुड टेल देम टू कम वंस हियर, एक्सपीरियंस दिस लाइफ, एंड यू विल नेवर एवर रिग्रेट कमिंग हियर. हमेशा आप एक पॉजिटिविटी ही लेके जाओगे, ये गारंटी है. और
अच्छा महसूस होगा। यहाँ से आते समय तो बहुत सारी नेगेटिविटी इन केस अगर आपके अंदर होगी भी, तो जाते समय वो ज़ीरो एकदम ज़ीरो हो जाएगी। एंड यू विल टेक ऑल द पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिव वाइब्रेशंस एंड पॉजिटिव ऑरा विथ यू अलोंग, and you'll feel great after coming here. So I would suggest you all to come and experience the workshops that are here and the meditations. बहुत ज़्यादा awesome है and I found myself, तो इससे अच्छी बात तो क्या हो सकती है. I love myself now. So yes, that's it. Thank you.